हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है स्वान और आप देख रहे हैं टेक्निकल मास्टर जी। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के दिन हम लोग करेंगे बहुत ही मज़ेदार। तो आज का दिन है कि हम लोग वाटर हीटर बनाने वाले हैं। और वाटर हीटर कैसे बनाएंगे और कैसे गर्म करेंगे और ये भी देखेंगे हम सस्ते में देखेंगे। तो गाइस हम देख सकते हैं यहाँ मेरे पास ये हीटर है फ्रेंड्स। मेरे पास कुछ अभी मैं उतना ट्राईपोड नहीं है कि मैं ऐसे बनाऊँ, ऐसे ही बना सकता हूँ। मेरे पास ये हीटर है, ये देख सकते हैं आप, हीटर मैंने बनाया है। चलिए दोस्तों, कैसे बनाएंगे ये भी समझ लेते हैं इस वीडियो में। तो चलिए मैं दिखाना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पर सिंपली हमने यहाँ पर देख सकते हैं आपने मैंने हीटर ये बनाया है। और कैसे बनाया है चलिए देखते हैं। यहाँ पर हमने 2 ब्लेड लगाया है और देख सकते हैं यहाँ पर 2 ब्लेड मैंने लगाए हैं। और जो ये आप तो तार देख रहे हैं, जो तार इसको देख रहे हैं, ये जो तार है ये तार है। तार को मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे हम वाटर हीटर को बनाएं। दोस्तों सिंपली है, देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये जो है हेक्सो ब्लेड है, इसको मैंने यहाँ पर जोड़ दिया और टेप थोड़ा सा मार दिया है क्योंकि बिजली किसी को ना मारे। और ये यहाँ से लकड़ी एक डाल दिया है सपोर्ट के लिए और कांटे एक डालकर मोड़ दिया हूँ। और यहाँ से एक और तार डालकर इसको हेक्सो ब्लेड सीधे इसी प्रकार का मैंने कर दिया है। अब हम देखेंगे कि कैसे हीटर को गर्म करेंगे। तो दोस्तों चलिए हमको दिखाते हैं कैसे करेंगे। आप देख सकते हैं, तो देख सकते हैं दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक बाल्टी में पानी भर दिया है और मैं इस हीटर की मदद से ये जो है कि हम इसमें डालकर और हीटिंग करेंगे। और देखिए यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये बोर्ड है, इसे लाइन से मैंने तान दिया है और वायर से इसमें लाइन दे दिया है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कैसे डालेंगे। दोस्तों ये वायर है 1 mm का है दोस्तों ये हावेल्स कंपनी का है। अब दोस्तों मैं इस पानी को थोड़ा सा इधर ले जाने की मदद दोस्तों, अब मैंने यहाँ पर लिया दिया है इस वाटर को। देख सकते हैं दोस्तों, ये वाटर है, अभी बिल्कुल ठंडा है, देख सकते हैं। और इसे लगाने के बाद गर्म महसूस होगा। तो दोस्तों चलिए लगाने वाले हैं। दोस्तों इसे लगा दिया मैंने। लगाने के बाद आप सिंपली यहाँ से देख सकते हैं कि इसमें हाथ डालना मना है। बच्चे यहाँ पर हाथ ना डालें, बच्चे से दूर रखें ज़रूर, क्योंकि बच्चे नहीं समझ सकते हैं कि इसमें क्या हो रहा है क्या नहीं, और इसलिए बच्चे को दुर्घटना घट सकती है। तो सावधान रहें दोस्तों। ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने लगा दिया इस बिजली में और कुछ देर में हम लोग देखेंगे कि कैसा हुआ है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि क्या हमारा पानी गर्म हो चुका है या नहीं। तो दोस्तों हमने आ चुका है इस वाटर हीटर पर। दोस्तों सिंपली हम देख सकते हैं बहुत ही गर्म है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है कि यहाँ से बहुत ही गर्म है, लेकिन हमें मान नहीं चला है ऐसा क्यों हो रहा है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कैसे क्यों हो रहा है। लेकिन दोस्तों उससे पहले हमने दिखा दें कि कैसे गर्म है। तो चलिए दोस्तों, इसको हमने स्विच में निकालने वाला है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों किस तरफ स्विच हम निकाल रहे हैं। ऐसे पहले दोस्तों हमने आपको बता दूं कि स्विच निकाल रहे हैं। अच्छा मैंने स्विच निकाल दिया दोस्तों। स्विच निकालने के बाद हम लोग अब इस हीटर को देखेंगे कि कैसे मेरा हीटर काम कर रहा है। अभी इसको मैं निकाल दूँगा थोड़ा सा। आप देख सकते हैं इसको भाप हल्का थोड़ा सा इतना दिखा नहीं रहा है। और हल्का सूसुम हुआ है, जानते दोस्तों, सूसुम हो चुका है। यहाँ मेरा पानी आप देख सकते हैं दोस्तों, सूसुम हो चुका है। अब दोस्तों ये भी सूसुम हुआ कुछ 5 मिनट के अंदर 5-10 मिनट के अंदर हुआ है। और तो दोस्तों मैं इस हीटर के बारे में दिखा रहा था कि अभी हल्का सा सूसुम हुआ है।
उतना काम नहीं किया है। सुसुम ओनली फॉर सुसुम हुआ है, यानी थोड़ा थोड़ा गर्म हुआ है, तभी मेंटेन है, गर्म है, मेंटेन है इसमें गर्म के तो है गर्म है। लेकिन दोस्तों इसे बच्चे से दूर रखें, और मैं नेक्स्ट पार्ट में मैं बताऊंगा कि इस हीटर को कैसे बनाएं, और इस जो हीटर है उससे कैसे हम हीटर है वो बनाएंगे, और जल्दी कैसे काम करें इसके मैं बारे में बताऊंगा। और दोस्तों हीटर बिगड़ जाए तो उसको कैसे बनाएंगे, और इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों देखते रहिए टेक्निकल मास्टर जी को, और सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटा को भी प्रेस कर दीजिए नोटिफिकेशन मिलवाने से पहले। लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपको पसंद नहीं है वीडियो तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।